Good morning, kids. Welcome back to the English classes. I hope you all are fit and fine at your home. Today we will start the new chapter of your honeysuckle book, that is Who I Am. Now, in this chapter, we are going to study about like how a different people behaves, kaise different type of people hote hain. So, here is the summary for the chapter. See, this lesson tell us that all the people on the earth are different, yet we are all interesting people in the different way. The author makes his point by describing six person. यहाँ पे author ने six person को describe करके उनके example के through हमको explain किया है कि कैसे different people different way में होते हैं. ठीक है, तो first is Radha. Radha likes to climb tree. This is her favorite activity. Her mother asked her not to do so. However, one afternoon, Radha's mother also climbed with her on the mango tree outside their house. Both of them talked and ate raw mangoes up on the tree. Climbing a tree, Radha feel like she can rule the whole world. अब देखो, राधा को पेड़ पे चढ़ना पसंद था. उसकी फेवरेट एक्टिविटीज़ में से एक था. उसकी मदर उसको हमेशा ये मना करती थी. बट एक दिन राधा की मदर भी उसके साथ उस मैंगो ट्री पे क्लाइम किया. और जब उन दोनों बैठ के बात कर रहे थे, मैंगो को खा रहे थे, तो तब उन्हें ऐसा लगा, तब राधा को ऐसा फील हुआ कि वो सिर्फ पेड़ पे नहीं चढ़ी है, उसे पूरा जो वर्ल्ड है उसको वो रूल कर रही है, उसे ऐसा फील हुआ. देन द नेक्स्ट बॉय इज़ और द नेक्स्ट एग्जाम्पल फ्रॉम द ऑथर साइड इज Nasir has cotton field in the village. His father spent a lot of money on the seeds to grow the cotton plants. His grandfather had once told him that he used to collect seed from his own plants, which were used to grow new plant. But these days it doesn't work. Nasir wants to know why it is so. He wants to learn to preserve seeds so as to use them again and not to spend money on this every year. अब देखो यहाँ पे, so ये नासिर है, इसका खुद का कॉटन फील्ड है. इसके ग्रैंड फादर ने इसे बताया था कि हाउ ही यूज़ टू कलेक्ट द सीड्स, वो कैसे सीड्स को कलेक्ट करते थे. बट नाउ डेज इट इज़ नॉट वर्किंग, अब ये यूज़ में नहीं है. तो नसीर वॉन्ट टू प्रिजर्व द सीड्स, वो सीड्स को प्रिजर्व करके रखना चाहता है ताकि आगे आने वाले समय में उसको अगेन एंड अगेन वी हैव टू नॉट टू स्पेंड मनी फॉर एवरी ईयर, हर साल के लिए मनी स्पेंड नहीं करना पड़े. ठीक है, नाउ रोहित लाइक्स टू ट्रैवल. अब रोहित को ट्रैवलिंग पसंद है. If he would afford, he would go to round the world. He wants to visit the mountains of New Zealand and Amazon River in the South America. तो उसे different areas में जाना पसंद है. अगर उसके पास इतना money होता तो he could go around that. He also wishes to enjoy the beaches of Lakshadweep and the Konark temple in the Orissa, the old city of Beijing in China, and pyramids of Egypt are also the favorites. वो भी उसकी favorite places में से एक है. Now the next child is Sarabjit. अब Sarabjit is angry with the most people around him because they do not trust him when he speak the truth. वो जब सच बोलता है तब भी उसे कोई believe नहीं करता है, तो वो हर समय हर किसी से बहुत ही angry होता है. His teacher thinks that he is lying when he say that he could not do homework because Ravi had borrowed his book. He tells his parent that it is his little brother who started the fight. Means हर बार जब वो excuse देता है, जब वो बोलता है, तो nobody believes him. उसको कोई believe नहीं करता है, तो वो सबसे गुस्सा है. Then Dolma is very ambitious. Ambitious मतलब आशावादी है. She wants to do some service for the country. वो देश
देश के लिए कुछ सेवा करना चाहती है, सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहती है. फॉर दिस शी वॉन्ट्स टू बिकम द प्राइम मिनिस्टर. शी सेज दैट शी हैज़ लीडरशिप क्वालिटीज. हर क्लासमेट कम टू हर व्हेन दे हैव अ प्रॉब्लम. हर टीचर्स ट्रस्ट हर व्हेन समथिंग इज टू बी डन इन स्कूल. एज प्राइम मिनिस्टर शी वुड ट्राई टू मेक थिंग्स बेटर फॉर एवरीवन. और एज अ प्राइम मिनिस्टर वो बहुत अच्छा काम कर सकती है. उसके टीचर्स भी उसे पसंद करते हैं. उसमें लीडरशिप क्वालिटी भी है. सो दिस इज़ अबाउट डॉल्मा. देन पीटर. पीटर लव्स द सेकेंड संडे ऑफ एवरी मंथ. फॉर ऑन दैट डे ही हिज फादर टेक्स द होल फैमिली ऑन फॉर एन आउटिंग. उसे हर मंथ का सेकेंड संडे पसंद है. क्यों? क्योंकि उसके फादर उन सबको आउटिंग पे लेके जाते हैं, उनकी पूरी फैमिली को. दे गो टू सिनेमा. ही लव्स ईटिंग पीनट्स वाइल सीइंग अ फिल्म. तो उसे भी फिल्म देखते हुए पीनट्स खाना अच्छा लगता है. आफ्टर द फिल्म दे ईट आइसक्रीम. एवरीवन इज इन द गुड मूड, फीलिंग लकी फॉर बीइंग सच अ हैप्पी फैमिली. सो किड्स, बाय दिस स्टोरी हर किसी को इसमें डिफरेंट डिफरेंट लाइक क्वालिटीज़ के साथ बताया गया है. किसी को कोई एम्बिशियस है, कोई फन लविंग है, कोई बहुत एंग्री है. तो इस तरीके से हर एक पर्सन की डिफरेंट क्वालिटीज़ होती हैं, डिफरेंट एम्बिशंस होते हैं, डिफरेंट ड्रीम्स होते हैं, डिफरेंट वे ऑफ डूइंग द वर्क्स होता है, डिफरेंट वे ऑफ थिंकिंग होता है. इस तरीके से ये चैप्टर को एलोबरेट किया, एक्सप्लेन किया है ऑथर ने. ओके, सो आई होप दीज ऑल पॉइंट्स आर क्लियर टू यू ऑल. Thank you so much.